छत्तीसगढ़ में जारी सरकारी आदेश के खिलाफ बीजेपी ने मोर्चा खोल दिया है। बीजेपी ने सोमवार को प्रदेश भर में जेल भरो आंदोलन की शुरुआत की। वहीं दुर्ग जिले में भी बीजेपी का जबरदस्त प्रदर्शन देखने को मिला। सैकड़ों की तादाद में बीजेपी कार्यकर्ता सड़क पर उतरे और कांग्रेस के खिलाफ जमकर नारेबाजी की। वहीं पुलिस द्वारा बीजेपी कार्यकर्ताओं को रोकने के लिए जगह जगह बैरिकेड्स लगाए गए थे। चप्पे चप्पे पर पुलिस बल तैनात रही। बीजेपी की सभा दुर्ग स्थित मानस भवन में रखी गई, जिसमें बीजेपी के कई वरिष्ठ नेता और करीब 5000 कार्यकर्ता मौजूद थे। बता दें कि बीजेपी कार्यकर्ताओं पर पुलिस ने ड्रोन और करीब 20 कैमरों की मदद से निगरानी रखी थी। इस दौरान दुर्ग जिले के वैशाली नगर के भाजपा विधायक विद्यारतन भसीन सोते नजर आए। इस जेल भरो आंदोलन में दुर्ग सांसद विजय बघेल, पूर्व कैबिनेट मंत्री प्रेम प्रकाश पांडे, वैशाली नगर विधायक विद्यारतन, पूर्व मंत्री रामसिला साहू, पूर्व महापौर चंद्रिका चंद्राकर, जिला अध्यक्ष शिव कुमार तमेर, महिला मोर्चा बीजेपी अध्यक्ष उषा टावरी, पूर्व जिला पंचायत अध्यक्ष माया बेलचंदन, प्रदेश अध्यक्ष राकेश पांडे और वरिष्ठ नेता और कार्यकर्ता मौजूद थे। सभा को संबोधित करने के बाद मोर्चा संभाले हुए जिले के पुलिस अधीक्षक डॉक्टर अभिषेक पल्लव के समझाइश पर बीजेपी नेता और कार्यकर्ताओं ने शांतिपूर्ण तरीके से गिरफ्तारी दी और मानस भवन से ही सभी बीजेपी नेताओं व कार्यकर्ताओं को मुचलके पर छोड़ दिया गया। बता दें कि इस आंदोलन में गिरफ्तारी देने वाले कार्यकर्ताओं व नेताओं की संख्या करीब 1000 बताई जा रही है। For more updates, subscribe to our YouTube channel nationupdate.in.